स्वयं विचार चैनल में आपका स्वागत है। कुछ अच्छे विचार मेरे मन में आते हैं जिसको आपको शेयर करना चाहेंगे, और आपको अगर विचार अच्छे लगें तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, और औरों को भी बताइएगा कि कैसे जो है यदि कौवा इस दुनिया से लुप्त हो जाएगा तो कोयल भी लुप्त हो जाएगी। कोयल की इतनी मीठी बोली होती है कि इतनी सुरीली आवाज़ होती है तो कानों को बहुत अच्छा लगता है, और आप अगर सुनने लगते हैं, बोलती है तो लगता है वहीं खड़े होकर सुनने का मन करता है कि खड़े रहें और सुनते रहें। एक कहावत आपने सुना होगा, जितनी मीठी बोली और उतनी मीठी छुरी। तो ये कहावत कोयल के ही ऊपर है। वो कोयल बहुत धोखेबाज पक्षी है। वो अपने अंडे खुद नहीं सेती है, वो कौवे के घोंसले में जाके अंडे देती है, और कोयल का जो नर होता है वो कौवों को भगाता रहता है, और मादा कोयल कौवे के घोंसले में जाके अपने अंडे देती है, और यदि घोंसले में जगह नहीं रहती है तो कौवे के अंडों को नीचे गिरा देती है और अपने अंडे दे के चली आती है। इस तरह से कौवा जो है कोयल के अंडे को सेता है, और उनको बच्चे जब निकलते हैं तो उनको पाल के बड़ा करता है। जब वो बड़े होते हैं तो कौवे अलग दिखने लगते हैं और उनको लगता है कि हम अलग दिख रहे हैं, तो फिर कौवे भी उनको भगाते हैं और कोयल भी छोड़ के वहाँ से फिर चली जाती है और अपना कोई साथी ढूंढती है। फिर उसके साथ फिर जब अंडे देने की बारी आती है तो जो अपने माता पिता से सीखे रहते हैं वही संस्कार पड़ा रहता है, तो वो भी वही काम करती है। कौवों का घोंसला ढूंढती है, क्योंकि उन्हीं के द्वारा पली रहती है। उनका घोंसला ढूंढती है और उसमें अंडे देती है, और इस तरह से उनकी पीढ़ी चलती रहती है और सृष्टि चलती रहती है। दोस्तों, तो आजकल पेड़ कटते जा रहे हैं और पेड़ों के साथ साथ घोंसले भी हटते जा रहे हैं, पक्षी भी कम होते जा रहे हैं, तो कौवों की संख्या बहुत ही कम हो गई है। तो यदि कौवे नहीं रहेंगे, घोंसले बनाएंगे नहीं, तो फिर अंडे कहाँ जाके देगी, और फिर कोयल भी लुप्त होती जाएगी। कौवा कम होता जा रहा है तो कोयल भी कम होती जा रही है। तो इस तरह से इस दुनिया से जिस दिन कौवा लुप्त हो जाएगा उस दिन कोयल भी लुप्त हो जाएगी। हम लोग को पर्यावरण पे ध्यान देना चाहिए और अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए, जिससे कि पक्षी भी सुरक्षित रहें, संरक्षित रहें, और कौवा और कोयल दोनों की आवाज़ें हम लोग सुनते रहें। जय हिंद।